अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप ठीक होंगे। वेलकम टू साइमास किचन। आज हम अपने किचन में बना रहे हैं अफ़गानी चिकन, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का। चलें इसको बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़गानी कढ़ाई को बनाने के लिए सबसे पहले मैं कढ़ाई में डालूंगी 1 किलो चिकन। ये इसमें 1 किलो चिकन चला गया। चूल्हा मैंने इसका जला लिया है। अब इसमें डालूंगी 1 टीस्पून नमक, 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट, ये 2 मैंने बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, इनको मैं 2 कर लूँगी। 2 के 3 पीस कर लें, बस हमने इसके छिलके उतारने हैं, इसलिए इसको हमने मोटा मोटा काट लेना है। ये डाल दिया। बस ये चीज़ें डाल के इसको मैं लो टू मीडियम आंच पे कवर कर दूँगी 15 मिनट के लिए। पानी वगैरह इसमें बिल्कुल नहीं आपने शामिल करना। ये चिकन का पानी जो है वही निकलेगा, इसी में ये 15 मिनट के लिए पकेगा चिकन। इसको 12 मिनट हो गए हैं, मैंने कवर करके रख दिया था। अब क्या करेंगे, ये जो टमाटर के छिलके हैं ये सारे मैं हटा लूँगी। ये देखें इजी आराम से ये छिलके उतर रहे हैं, ये सारे मैं इसमें से निकाल दूँगी। ये सारे टमाटर के छिलके मैंने अलग कर लिए हैं। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसमें डालूँगी मैं 1 टीस्पून कुटी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून काली मिर्च। इसको मिक्स करेंगे। अफगानी कढ़ाई में पीसी लाल मिर्च बिल्कुल नहीं जाएगी और घी भी पहले नहीं इसमें जाएगा। जो रेस्टोरेंट में बनने का सही तरीका है उसमें घी बाद में जाएगा और बाद में इसकी बुनाई होगी। जो अफगानी कढ़ाई है ये ऑयल में नहीं पकती, ये घी में ही पकती है। जो इसका असल फ्लेवर होता है वो घी से ही आएगा। अब इसको मैं मिक्स करके 5 मिनट के लिए फिर कवर कर दूंगी। इसको 4 से 5 मिनट हो गए हैं, मैंने कवर कर दिया था कुटी लाल मिर्च और काली मिर्च डाल के। अब इसमें जाएगा हाफ टी स्पून सफ़ेद जीरा कुटा हुआ, 1 टीस्पून इसमें जाएगा ये धनिया कुटा हुआ मोटा मोटा, और इसको मैं मिक्स करूँगी। अब इसमें हाफ कप घी डाल दूँगी और साथ ही ये जाएंगी 5 से 6 बारीक कटी हरी मिर्चें, और इसको हम अच्छी तरह भून लेंगे। अब मज़ीद इसको मैं 3 से 4 मिनट अच्छी तरह भून लूँगी, ये हरी मिर्च और घी डाल के। इसको 3 से 4 मिनट हो गए हैं, घी डाल के मैं इसी तरह मज़ीद इसको भून रही हूँ। ये देखें चिकन की अच्छी तरह बुनाई हो गई है और ये हमारा अफ़गानी चिकन बिल्कुल तैयार है। और इसको मैं डिश आउट करूँगी। ना इसमें धनिया जाएगा, ना इसमें हरी मिर्चें ऊपर से जाएंगी और ना अदरक जाएगा। बस हम डिश में निकाल के ऊपर से इसको बादाम पिस्ता डालेंगे, जो असल अफ़गानी कढ़ाई की जान। ये अफ़गानी चिकन को मैंने डिश आउट किया है। अब ऊपर से जाएगा ये कटे बादाम, ये सारे कटे बादाम इसमें जाएंगे और 1 टेबलस्पून ये कटा पिस्ता जाएगा। ये बादाम पिस्ते भी चले गए कटे हुए। अब ये हमारी अफ़गानी कढ़ाई बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी के साथ इजाज़त दें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।